फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S24 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में फ़ोन करते समय अगर आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, फ़ोन करते समय अगर आवाज़ नहीं आ रही है, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है? सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को है ना रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन में आपका ये फाइल का ऐप होता है, ये वाला फाइल का ये ऐप ओपन करना है। इस ऐप में आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप पे टैप करना है। आपको इस पेज में ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसके ठीक सामने आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें ऐप इन्फो पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में नीचे की साइड ये स्टोरेज पे टैप करना है, यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अगला काम आपको करना है, ये है कि मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले तो फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है, आपको नीचे की साइड सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। अब आपको यहाँ पे ना डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे टैप करेंगे, तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए, अगला काम आपको करना है क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ़ कर लेना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल-मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज़ जो है नहीं आती है। तो ध्यान रखना है, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ़ करना है, ज़्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं और फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ़ करना है, ठीक है? अगला काम करना क्या है, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे ना मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे, तो अगले पेज में आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन में जो फ़ोन करते समय आवाज़ नहीं आ रही है, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए, या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।